गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ़ यू। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब बहुत ही स्वस्थ और मज़े में होंगे। मैं डॉक्टर गरिमा तांबेकर, होम्योपैथिक कंसल्टेंट, फिर आपके समक्ष एक बहुत ही अच्छा वीडियो लेके आई हूँ। जैसे आप सब जानते हैं कि विंटर स्टार्ट हो गए हैं, ठंडी का सीज़न स्टार्ट हो गया है। ठंडी हवा या फिर ड्राई कोल्ड विंड काफ़ी जगह पे शुरू है। तो इसके वजह से जैसे आपने देखा है कि बच्चे जो है स्कूल में मॉर्निंग में जाते हैं और मैक्सिमम बच्चों को अभी सर्दी खांसी का प्रॉब्लम हो रहा है। जैसे ड्राई कफ हो या फिर वेट कफ हो, ये बहुत ही आम सिम्टम्स अभी देख रहे हैं हम सभी डॉक्टर्स। तो ऐसे इसमें होम्योपैथी सबसे बेस्ट है जो आप अपने बच्चों को और बड़ों को भी दे सकते हैं। जैसे इनकेस अगर बच्चे हैं जिनको सर्दी खांसी काफ़ी हो रही है तो आर्सेनिक एल्बम 30 ये बहुत ही अच्छी मेडिसिन है जो आप दे सकते हैं। जहाँ ड्राई कोल्ड विंड है, बच्चे सुबह सुबह ठंडी हवा में स्कूल में जाते हैं, तो ऐसे वक्त एकोनाइट 30 का एक डोज देना बहुत ही अच्छा रहेगा। इनकेस बच्चों को बहुत ही क्रोनिक खांसी हो रही है, मतलब 15-20 दिन से खांसी है और जा नहीं रही है, ऐसे वक्त आप ब्रायोनिया 200 के 3 डोज डेली और एकोनाइट 30 का एक डोज मॉर्निंग में ज़रूर दें। और इसके साथ एक अल्फ़ा कोफ, ये जो कफ सिरप है होम्योपैथी का, ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है, जो श्वैबे का है और बहुत अच्छा है। इसमें सारे ही जो मेडिसिन्स हैं, सारे कफ के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट मेडिसिन्स यूज़ की गई है, जिसे आप दिन में 3 बार बच्चों को दे सकते हैं। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव कफ सिरप है और जिसमें कोई भी आपको ऐसी मेडिसिन नहीं है कि जिससे बच्चों को कोई साइड इफ़ेक्ट हो। दिस इज़ अ वेरी गुड होम्योपैथिक कफ सिरप, दैट इज़ अल्फ़ा कोफ ऑफ श्वैबे। इसी के साथ दूसरी जो एक मेडिसिन है इपिकाक 200। ऐसे भी काफ़ी बच्चे आते हैं जो कफ करते करते वोमिट करते हैं, उल्टी हो जाती है। तो ऐसे में आप इपिकाक 200, ये बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है जो बच्चों को दे सकते हैं। आप ये ब्रायोनिया के साथ भी दे सकते हैं। जैसे ब्रायोनिया आपने दिन में 3 बार अगर बच्चों को दिया तो इपिकाक 200 है जो आप एक डोज रात में सोने से पहले बच्चों को दे सकते हैं। ये जो मैंने मेडिसिन्स बताई, एकोनाइट, ब्रायोनिया और इपिकाक और साथ में आर्सेनिक, ये सारी मेडिसिन्स विंटर कफ के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है। आप ज़रूर ट्राई करके देखिए और ज़रूर कमेंट सेक्शन में मुझे आप पूछ सकते हैं अपनी क्वेरीज़, या फिर आप बता सकते हैं कि इनकेस अगर आपने ये मेडिसिन्स यूज़ की हैं तो रिगार्डिंग डोजेस अगर आपको कुछ डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे लिख के भेज सकते हैं, या फिर मेरा ईमेल आईडी है garima.tambekar@gmail.com, इस पर भी आप क्वेरी पूछ सकते हैं। और ज़रूर मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिए। थैंक यू सो मच और जुड़े रहिए मेरे साथ आने वाले कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के लिए। थैंक यू सो मच।